चलो आज बनाते हैं इम्यूनिटी बूस्टर शॉट। एकदम सिंपल रेसिपी है। ये सर्दियों में बहुत फायदेमंद, इससे आपका कफ और कोल्ड जल्दी ठीक हो जाए। इसके लिए हमें चाहिए गीली हल्दी जो बाजार में आसानी से मिले, हनी और तुलसी के हल्दी का छिलके निकाल, अदरक और उसे काट लेंगे। इस सब को मिला के ग्राइंड कर लेंगे। आपको उसकी बारीक पेस्ट बनानी है। हल्दी कितनी सुंदर दिख रही है ना। कुछ इस तरह पेस्ट बना और इसे हम एक कंटेनर में भर लेंगे। आप इसे सुबह गर्म पानी के साथ पी सकते हैं या फिर शाम को दूध के साथ। की सर्दी खांसी छूमंतर हो जाएगी। आप इसे छोटे बच्चों को भी दे सकते। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब कीजिए।